स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल गोल्डन मेडिसिन पॉइंट्स में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। नीचे बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचें। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मोंटीकोप टैबलेट के बारे में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम मोंटीकोप टैबलेट के उपयोग, फ़ायदे, इसे कब और कैसे लें, यह हमारे शरीर में कैसे काम करती है, इसके नुकसान क्या हैं, ये सारी जानकारियाँ आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। फ्रेंड्स, मोंटीकोप टैबलेट एक एंटी एलर्जिक दवा है। इसका उपयोग एलर्जिक राइनाइटिस के लक्षणों जैसे बहती नाक, भरी हुई नाक या भीड़ वायुमार्ग में रुकावट, छींकना, खुजली, आँखों में पानी और अन्य एलर्जी के लक्षणों को दूर करने के लिए किया जाता है। फ्रेंड्स, यह दो कंपोनेंट से मिलकर बना है। इसके प्रमुख दो साल्ट हैं। इसमें मोंटेल्यूकास्ट 10 mg और लियोसेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg है। फ्रेंड्स, आइए इस टैबलेट को इनबॉक्स करके देखते हैं। फ्रेंड्स, इसकी MRP की बात करें तो इसकी MRP 99 रुपीज़ 90 पैसे हैं। यह 10 टैबलेट का स्ट्रिप होता है। इसमें मोंटेल्यूकास्ट यह शरीर में उन केमिकल्स मैसेंजर को रोकता है जो अस्थमा या एलर्जी बनने का कारण बनते हैं। लियोसेट्रिजिन एंटीहिस्टामाइन दवाओं के ड्रग समूह से आती है। इसका उपयोग मौसमी एलर्जी से संबंधित रोग को दूर करने के लिए किया जाता है। यह हमारे शरीर में मौजूद हिस्टामाइन नामक रसायन को रोकने का काम करती है। फ्रेंड्स, मोंटीकोप एक ऐसी दवा है जिसमें सक्रिय तत्व के रूप में मोंटेल्यूकास्ट और लियोसेट्रिजिन होता है। इस दवा के प्रभाव को उपयोग के 1 घंटा के अंदर देखा जा सकता है। दवा के प्रभाव को औसतन 24 घंटे की अवधि के लिए देखा जा सकता है। फ्रेंड्स, मोंटीकोप एक ऐसी दवा है जिससे सक्रिय तत्व के रूप में मोंटेल्यूकास्ट और लियोसेट्रिजिन होता है। फ्रेंड्स, मोंटीकोप टैबलेट की एक गोली लेने मात्र से सर्दी, खांसी, जुकाम, छींकना, डस्ट एलर्जी जैसी समस्याओं से 1 घंटे के अंदर आराम मिल जाता है। फ्रेंड्स, इस टैबलेट को शाम को सोते समय लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। फ्रेंड्स, इस दवा की डोज आपकी उम्र, आपकी स्थिति और आपकी समस्या के अनुसार अपने डॉक्टर के परामर्श से लें। फ्रेंड्स, इस टैबलेट को तोड़कर या चबाकर नहीं खाना चाहिए। इसे पानी के साथ ऐसे निगल कर खाएँ। फ्रेंड्स, आइए इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानते हैं। फ्रेंड्स, इस दवा को उन्नींदापन का कारण माना जाता है। खासकर शुरुआती घंटों में इस अवधि के दौरान वाहन चलाने या मशीनरी का उपयोग करने से बचें, क्योंकि यह आपको सुस्ती का एहसास करा सकती है और सिर दर्द, पेट दर्द, मचली होना, गंभीर दस्त, थकान, सुस्ती जैसी दुष्प्रभाव हो सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर हमारी यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। नीचे बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे ऐसे ही वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचें।